सो हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। सो फ्रेंड, आज का वीडियो में जानेंगे एक्स रिकॉर्डर के बारे में। इसका कुछ सेटिंग बताने वाले हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे जैसे आप लोग देख सकते हैं, जो पॉपअप यहाँ पे शो हो रहा है, मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। बहुत लोग का जो कि ये पॉपअप शो नहीं होता है फ्रेंड, ठीक है। यहाँ पे जो कि देख सकते हो मेरा शो हो रहा है, ये पॉपअप शो हो रहा है। तो मैं आप लोग को कोई भी एप्लीकेशन के बारे में अगर बताऊंगा, फॉर एग्जाम्पल जैसे रूस एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा, तो इस प्रकार से जो कि बता सकता हूँ आपको, तो जो ऑडियंस को भी समझने में आसानी होगा, ठीक है। तो बहुत लोग जो कि ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है, जो ये पॉपअप मेरा शो हो रहा है, ठीक है, तो ये पॉपअप बहुत आदमी का शो नहीं होता। मतलब स्क्रीन रिकॉर्डर तो करता है, स्क्रीन रिकॉर्डर होता है, बट यहाँ पे पॉपअप शो नहीं होता है फ्रेंड, ठीक है। तो उसको यहाँ पे जो स्क्रीन रिकॉर्डर हो जाता है, बट समझाने में प्रॉब्लम होता है, इशू होता है फ्रेंड, ठीक है। तो अगर आपका ये पॉपअप शो नहीं हो रहा है तो किस प्रकार से शो करना है, वो आज का वीडियो में जानेंगे। और अगर आप लोग स्क्रीन रिकॉर्डर वीडियो बनाते हो, वीडियो तो बन जाता है, बट वहाँ पे वॉइस जो कि नहीं आता, मतलब आवाज नहीं आता। स्क्रीन रिकॉर्डर वीडियो बन जाएगा मगर जो कि आवाज नहीं आएगा, उसमें भी प्रॉब्लम होगा। तो अगर अब वो भी प्रॉब्लम है आपका, तो इसी वीडियो में उसका भी सोल्यूशन हो जाएगा। और एक आपको सेटिंग बताने वाला हूँ, ताकि वो सेटिंग करने के बाद आप अपना आवाज भी चेंज कर सकते हो। मतलब आप अपना स्क्रीन रिकॉर्डर कर रहे हो, लेकिन आपका आवाज भी चेंज हो जाएगा फ्रेंड, ठीक है। तो कुल मिलाकर 2 से 3 ऐसा सेटिंग बताने वाले हैं जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग स्क्रीन रिकॉर्डर मतलब एक्स रिकॉर्डर इस्तेमाल करते हो, या फिर ऐसा कोई और एप्लीकेशन इस्तेमाल करते हो जो मतलब स्क्रीन रिकॉर्डर आपका करता है, तो सेम प्रोसेस आपका लेना, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर ऐसा सेम प्रॉब्लम है तो, ठीक है। तो सिंपल से आपको 2 से 3 तरीका बताने वाला हूँ, 100% आपका यहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा फ्रेंड, ठीक है। पहला तरीका, ये पॉपअप जो शो नहीं हो रहा है फ्रेंड, उसके लिए आपको सबसे पहले जो कि एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, एक्स रिकॉर्डर को, या फिर जो भी एप्लीकेशन में आप जो कि स्क्रीन रिकॉर्ड करते हो फ्रेंड, ठीक है। यहाँ पे जैसे मैं ओपन कर लिया, उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाए फ्रेंड, जैसे आप लोग देख सकते हो। ये ऑप्शन पे आपको एक बार टैप कर लेना। टैप करने के बाद जो पॉपअप है, अगर आपका यहाँ पे शो नहीं होता है तो हो जाएगा, ठीक है। ये जो कि 50% लोगों का होगा और कुछ लोगों का होगा भी नहीं, ठीक है। तो ये आप ट्राई करना, अगर इसमें हो जाता तो अच्छी बात है, नहीं होता तो आपको और एक सेटिंग है, क्या है, सिंपल से आपको बैक आ जाना है। उसके बाद आपको अपना मोबाइल का जो सेटिंग है फ्रेंड, सेटिंग को आपको ओपन कर लेना है। अब जैसे यहाँ पे सेटिंग को ओपन कीजिएगा फ्रेंड, उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, मोर सेटिंग, ठीक है। आपको जो भी फोन है, आप सिंपल से ऊपर नीचे होगा, देख लेना मोर सेटिंग। मोर सेटिंग का ऑप्शन पे एक बार टैप कर लेना है। अब मोर सेटिंग ऑप्शन पे टैप करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, अबाउट फोन का नीचे जैसे देख सकते हो एप्लीकेशन बोल के, यहाँ पे ऐसे बोल के आपको टैप कर लेना है एक बार। जैसे यहाँ पे एक बार आप लोग टैप कीजिएगा फ्रेंड, टैप करने के बाद आप लोग के सामने इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा फ्रेंड, ठीक है। उसका यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, जैसे आप लोग देख सकते हो। सिंपल से यहाँ पे आपको एक बार टैप कर लेना है। जैसे टैप कीजिएगा तो आप लोग के सामने इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। फिर आपको यहाँ पे जो देख सकते हो, मेरा यहाँ पे इनेबल है। अगर आपका यहाँ पे जो ऑफ रहेगा, मतलब मेरा ऑन है, अगर आपका ऑफ रहेगा तो ये पॉपअप शो नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे जैसे मैं आप लोग को प्रैक्टिस करके दिखा देता हूँ। जैसे मैं इसको वॉफ करता हूँ फ्रेंड, वॉफ करने के बाद आप लोग कोने पे जैसे देख सकते हो कि ये पॉपअप है मेरा यहाँ पे, मतलब रिमूव हो गया, खत्म हो गया। जैसे मैं इसको ऑन करता हूँ तो यहाँ पे जैसे आप लोग देख सकते हो फ्रेंड, ध्यान से, यहाँ पे मेरा पॉपअप है। जैसे यहाँ पे मैं इसको ऑफ करूंगा तो आप लोग देख पा रहे हो, ये जो पॉपअप चल जाएगा। तो मैं ऑफ करके दिखा देता हूँ। जैसे ऑफ कर दिया तो आप लोग देख सकते हो पॉपअप वहां से खत्म हो गया। तो सिंपल से आपको ऑफ रहेगा तो ऑन कर लेना, वो पॉपअप का जो प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा, पॉपअप यहाँ पे आ जाएगा फ्रेंड, ठीक है। ये हो गया। उसका ध्यान से मैं बैक कर लेता हूँ। बैक करने के बाद अगर आपका स्क्रीन रिकॉर्डर तो हो रहा है, बट जो कि आवाज नहीं आ रहा है, ठीक है ना, मतलब वॉइस रिकॉर्ड नहीं हो रहा, तो आपको उस केस में क्या करना है, यहाँ पे आपको ऊपर एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। सिंपल से यहाँ पे आपको टैप कर लेना है। टैप करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको जो कि एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, स्क्रीन रिकॉर्डर को। जैसे मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपने क्या करना है कि यहाँ पे आपको परमिशन के ऑप्शन पर आ जाना है। परमिशन के ऑप्शन पर आने के बाद फ्रेंड यहाँ पे आपको जैसे देख पा रहे हो आप लोग, यहाँ पे आपको चारों ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो चारों ऑप्शन को आपको यहाँ पे ऑन कर लेना है। मेरा ऑन है ऑलरेडी। अगर आपका ऑफ रहेगा तभी आपका आवाज जो कि मतलब नहीं आएगा। स्क्रीन रिकॉर्डर तो होगा बट आवाज नहीं आएगा। तो आपको चारों एप्ली जो कि वन कर लेना सेटिंग को, ठीक है। उसका ध्यान से मैं बैक कर लेता हूँ फ्रेंड। बैक करने के बाद यहाँ से सिंपल सा फिर से बैक कर लेंगे, ठीक है। और एक सेटिंग है फ्रेंड कि यहाँ से मैं आप लोग को बता देता हूँ। जैसे वॉइस रिकॉर्डर का यहाँ पे मैं जो कि एक्स रिकॉर्डर का ऑन कर लेता हूँ फ्रेंड, ठीक है। ये जो कि नया सेटिंग है, विच मतलब न्यू प्रोसेस अपडेट करने का आया है, जो कि वॉइस चेंज करने का ऑप्शन, ठीक है। तो आप लोग चाहे तो उतना खास नहीं है, बट आप लोग चाहे तो कर सकते हो। यहाँ पे आपको सेटिंग मिल जाएगा, नीचे का ऑप्शन पे सेटिंग ऑप्शन पे टैप कर लेना है। उसका यहाँ पे आपको नीचे इसको डाउन करते हुए आ जाना है फ्रेंड, ठीक है। इसको डाउन करते जैसे आप लोग आइएगा फ्रेंड, तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग देखने के लिए मिल जाएगा, जिसे मैं आप लोग को दिखा देता हूँ फ्रेंड, जो कि न्यू एड हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे सोने वाला जैसे मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। सिंपल सा वो नीचे कर लेंगे, नीचे कर लेंगे, है ना। तो यहाँ पे जैसे आप लोग देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे देख सकते हो वीडियो सेटिंग, ठीक है। तो ये तो नहीं है, यहाँ पे शो नहीं हो रहा शायद, मैं आप लोग को दिखा देता हूँ नीचे करके। वॉइस जो कि आपका जो आवाज है फ्रेंड, वो आप चेंज कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो फ्रेंड, ठीक है। ये जैसे देख सकते हो वॉइस चेंज, ठीक है।
यहाँ पे आप लोग जैसे मेरा ऑफ है फ्रेंड, आप लोग सिंपल से यहाँ पे वन का जैसे यहाँ पे टैप कर लेना। यहाँ पे जैसे आप लोग टैप कीजिए फ्रेंड, अभी फिलहाल यहाँ पे टैप नहीं हो रहा, आप लोग साइड में स्क्रीन मतलब स्क्रीन शॉट देख रहे हो, वहाँ पे आपको 3 से 4 आवाज मिलता है, आप लोग जो कि लड़की का आवाज में या फिर कार्टून का आवाज में या फिर कोई भी आवाज में आप लोग स्क्रीन रिकॉर्डर कर सकते हो फ्रेंड, ठीक है। तो कुछ आप लोग वन कर लेना, अभी मेरा फिलहाल ये वन है इसलिए यहाँ पे जो कि वन नहीं हो रहा फ्रेंड, ठीक है, कि मेरे स्क्रीन रिकॉर्डर चल रहा है इसीलिए, ठीक है। तो आप लोग वहाँ पे कर लेना, ठीक है। और इसका बहुत सारा जो कि सेटिंग है, अगर आप लोग को बारे में जानना है पूरा सेटिंग के बारे में, आप लोग बताना कमेंट में, एक डेडिकेट वीडियो बनाऊंगा इसका फुल सेटिंग के बारे में, क्या प्रोसेस है, कौन सा सेटिंग में क्या होता है। अगर आप लोग को चाहिए वीडियो तो आप लोग बता सकते हो कमेंट में, ठीक है। तो वो उसका ऊपर भी एक डेडिकेट वीडियो बना लूंगा फ्रेंड, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल में न्यू तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना फ्रेंड, क्योंकि इस चैनल में आपको इसी तरह का इंटरेस्टिंग वीडियो मिलता रहता है और मिलता रहेगा। अगर आपका कोई भी अदर एप्लीकेशन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तब लोग कमेंट कर सकते हो, उसका भी आपको सोल्यूशन मिल जाएगा नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो चलो फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना था, ओके बाय, टेक केयर।